नमस्कार दोस्तों, आनंद न्यूरोथेरेपी एंड आईबीएस क्यूर में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ राजेश जी बैठे हुए हैं जो कि पिछले 2 साल से बीमार थे। ये बनारस के रहने वाले हैं। इनकी दिक्कत ये थी, इनका मन भारी रहता था, गुड़गुड़ की आवाज़ आती थी, पतला लैटरिन आता था, लैटरिन बंध के नहीं आता था, बेचैनी और घबराहट और इनको नींद की कमी थी। और एक और बीमारी थी जिसकी वजह से बहुत परेशान थे। इनके पेट में यहाँ पर दबाव बनता था जैसे बैठते थे। तो ये क्या है कि ड्राइवरी करते हैं, ड्राइवर हैं, ड्राइवरी की नौकरी करते हैं। जब सीट पे वो बैठते थे गाड़ी चलाने के लिए तो इनका पेट में एक दबाव सा बनता था और वो इनको परेशान करता था। उसकी वजह से ज़्यादा परेशान थे, जिसके कारण ये हमारे पास 1 महीने पहले आए थे। आज ये पूरी तरह स्वस्थ हैं, इनको कोई दिक्कत नहीं है। क्यों? क्योंकि इनको बहुत अच्छे से यहाँ थेरेपी दिया गया है और अपने गाइडेंस में रख के इनको पूरी जानकारी दी गई है। और जाते वक्त हम इनकी जानकारी दे के भेजते हैं क्या क्या करना है और क्या क्या नहीं करना है। फिर इनकी बीमारी जड़ से खत्म हो जाती है कुछ दिनों में। तो ठीक है राजेश जी, आप ये बताइए, आप कहाँ के रहने वाले हैं? बनारस के रहने वाले। तेज बोलिए थोड़ा। कहाँ के रहने वाले हैं? बनारस। ठीक। आप कितने सालों से परेशान थे? लगभग 2 साल से हो गए। 2 साल से। क्या क्या दिक्कत होती थी आपको? मन भारी भारी से रहना, बेचैनी, घबराहट, पेट में गुड़गुड़ापन और बैठने पे ये पेट में थोड़ा नाभि के ऊपर दबाव बनता था। अच्छा, आप बोल रहे थे मेरे से आनंद जी से मैं ज़्यादा परेशान था। जी जी। तो क्या ये दबाव हट गया है? जी जी, हट गया है। ठीक है। तो आप कहाँ कहाँ इलाज कराए थे? बनारस में इलाज करवाए थे, न्यूरोथेरेपी वहाँ भी करवाए थे और अंग्रेजी दवा किए, होम्योपैथिक किए, मतलब आयुर्वेदिक भी किए, लेकिन अच्छा। उससे कोई भी आराम नहीं हुआ। अच्छा जी। जांचें कौन सी कराई थी आपने? जांचे तो अल्ट्रासाउंड वगैरह सब कराए थे। अच्छा, कुछ निकला था? नहीं, कुछ भी नहीं निकला। कुछ नहीं निकला था। तो ठीक है। तो आप कैसे हमारे पास आए? वीडियो देखकर आपका जो है जी यूट्यूब से जी। इसमें से नंबर निकाल के तो आपको कांटेक्ट किए थे। ठीक। तो आप जब यहाँ आए तो आपको लग रहा था कि ठीक हो पाएंगे? हाँ हाँ हाँ, विश्वास था कि यहाँ पे आएंगे तो हम ठीक हो जाएंगे, क्योंकि उसमें बहुत से हम पेशेंट देखे थे कि जो जो जमीन उमीन भी बेच के यहाँ पे आपके पास आए तो वो ठीक होकर ही गए हैं यहाँ से। जी जी जी। तो आपको विश्वास था? जी। तो यहाँ आने के बाद आपको जो थेरेपी मिल रही थी, क्या सही समय से मतलब सही समय से मिलती थी आपको? हाँ हाँ, बिल्कुल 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 ऐसा। और थेरेपी में जो करा रहे थे बनारस में, वो ऐसा नहीं वहाँ पे हो रहा था, लेकिन यहाँ पे 1-1 घंटा का थेरेपी जो देते थे बहुत अच्छा तरह से देते थे। तो दोनों टाइम सुबह और शाम 1 घंटे की चलती है? जी। ठीक है। तो आपको खाना पीना यहाँ में कोई दिक्कत नहीं? खाने पीने में खाने पीने का कोई दिक्कत नहीं है। खाना पीना भी सब अच्छा ही, तरह तरह का सब्जी उलट पलट के बनते रहता है। खाना पीना कोई। यहाँ आपको हल्का खाना दिया जाता है क्योंकि आपका पेट वीक रहता है, कमजोर रहता है। इसके कारण आपको हल्का खाना दिया जाता है कि आपका खाना डाइजेस्ट हो जाए और हमारी दी गई थेरेपी आप पे जल्द से जल्द शूट कर जाए। तो आपको डाइट फॉलो यहाँ कराया जाता है और आपको थेरेपी दिया जाता है और यहाँ मशीन भी लगाई जाती है पेट पे। एक जो नले लोगों को पड़ जाते हैं, कड़कपन हो जाता है, पेट भारी भारी रहने लगता है और पेट जो होता है वो चिपक के अंदर चला जाता है, पीठ में सट जाता है, मतलब एकदम अंदर चला जाता है। फुलाने पे वो फूलता नहीं है। तो हमारे पास ऐसे भी पेशेंट आए हैं जो एकदम पतले हो गए थे और आज वो मोटे हो चुके हैं। आप तो उनसे फोटो देखे ना, आप आए हैं तो? जी देखे। आपको लगता है, आपको लगा ना कि हाँ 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 बिल्कुल। तो हमारे पास जो पेशेंट आए हैं आज 10 किलो 15 किलो वेट गेन कर चुके हैं। जैसे मैं पिछले 3 साल पहले बीमार था और हमने इस आईबीएस को ठीक किया और हमने अपना वेट गेन किया और आज मैं न्यूरोथेरेपी कर रहा हूँ, लोगों को स्वस्थ कर रहा हूँ। तो ऐसे ही अगर आप परेशान हैं तो आप ये न्यूरोथेरेपी लें और अपने आप को ठीक करें, क्योंकि ये आईबीएस जो होती है दोस्तों बहुत लंबी समय से चली हुई बीमारी होती है। हमें क्या पता होता है कि हम 2 साल से बीमार हैं, लेकिन जब पीछे हम पेशेंट यहाँ आते हैं तो हम पेशेंट से पूछते हैं अच्छा बताइए उससे पहले कोई दिक्कत, उससे पहले कोई दिक्कत। तो पता चलता है कि 4-5 साल से ये दिक्कत हो रही है और ये लास्ट में आके 2 साल से ज़्यादा परेशान कर रही है। तो आप अगर इस बीमारी को ठीक नहीं कर पाते हैं तो ये लंबी चलती चली जाती है। तो अच्छा ये बताइए, आपने इतना अनुभव किया, क्या ये बीमारी दवा से ठीक हो पाएगी? नहीं, दवा से नहीं ठीक हो पाएगी। आपने इतना दवा कराया, 2 साल घूम फिर के बनारस में, आप बहुत दवा कराया। बीएचयू में गए थे? आप बीएचयू में भी करवाया था, वहाँ अच्छा। पर कोई आराम नहीं मिला। डॉक्टर क्या बोलते थे आपको? कुछ नहीं बोलते थे, दवा खाओ 1 महीना, उतने में आराम हो जाएगा। 1 महीना खाते थे, फिर उसके बाद फिर वही सिम्टम्स 4-5 दिन के बाद होने लगता था। अच्छा, जैसे ही आप खाते थे दवा छोड़ते थे फिर सिम्टम आना चालू हो जाता था। ठीक।
तो आपने अंग्रेजी और होम्योपैथ खाई आपने? होम्योपैथ भी खाई, आयुर्वेद भी खाई थी, अंग्रेजी भी खाई? अंग्रेजी भी खाई तो थी। कोई दवाई आप छोड़े नहीं है? नहीं, सब। अच्छा, आप कभी ऐसा है कि आप गांव में जाकर नाभि बैठवाए हो अपना? हाँ, नाभि बैठवाए थे। अच्छा। वहाँ पर गए थे, बैठवाए थे। लोग इसे गांव में जो बैठाते हैं हाँ, नाभि, उनसे बैठवाए थे आप? बैठवाए थे। क्या होता है कि ये नाभि बैठवाए थे, क्या होता है कि लोग नाभि बैठवाने के लिए जाते हैं तो पेट में सूजन होती है, पेट में सूजन के कारण वो नाभि तो बैठा देते हैं, उनको पूरी तरह नाभि बैठाना आता है, क्योंकि हमने भी नाभि बैठवाया है गांव में, तो बैठा देते हैं। लेकिन फिर आप कोई वजन उठा लेते हैं या आप दौड़ भाग कर लेते हैं या कोई गाड़ी ओड़ी पे चलते हैं तो फिर हचकी उचकी आ जाती है, तो फिर आपकी नाभि क्या होती है, फरक के ऊपर की तरफ चली जाती है। तो सूजन जब तक हटेगी नहीं तब तक आपकी नाभि बैठेगी नहीं। नाभि को आप कितना भी बैठा ले, बिना सूजन हटे वो नाभि नहीं बैठ सकती, क्योंकि मैंने भी 2-3 साल 4 साल से नाभि बैठवाया था, कुछ नहीं हुआ। जब मैं न्यूरोथेरेपी लेके सूजन को हटाया उसके बाद मेरी नाभि बैठी और नाभि आज ठीक है। आपकी नाभि सेंटर में है? हाँ, सेंटर में। अब गुड़गुड़ की आवाज़ आती है आपको? बहुत कम हो गया, एकदम नहीं आता है। नॉर्मली हो गया है ना? एकदम थोड़ा कभी कभी अच्छा, होता है। घबराहट बेचैन तो अभी ठीक है? हाँ, वो भी ठीक है। और लैटरिन आपका बद के आ रहा है? हाँ, लेटरिन ठीक है। एक टाइम जा रहे एक ही हैं? टाइम जा रहे ये क्या है दोस्तों कि 3-4 टाइम जाते थे लैटरिन करने आने से पहले, जी जी। तो यहाँ आने के बाद कितने दिन के बाद एक टाइम हो गया? बस 2-3 दिन के बाद। 2-3 दिन के बाद इनका एक टाइम हो गया, क्योंकि हमारे यहाँ 1 घंटे की थेरेपी चलती है, सारे ऑर्गन्स जो होते हैं उस पर काम किया जाता है, तो ज़्यादा रिकवर होता है। देखिए क्या होता है कि कहीं कहीं आधे घंटे, आप जहाँ गए तो वहाँ कितने घंटे की थेरेपी चलती थी? हाँ, वही 25 मिनट, आधा घंटा। ये 25 मिनट में आप हर एक चीज़ को ठीक नहीं कर सकते, क्योंकि आपके पास टाइम नहीं है। आधे घंटे में क्या क्या करेंगे? अब हम तो 20 से 25 मिनट का, 20 मिनट का तो हम स्ट्रेचिंग कर देते हैं शरीर का, जो नले तोड़ते हैं, नाभि बैठाते हैं, स्ट्रेचिंग कर देते हैं, तो वो 25 मिनट पूरी थेरेपी कर देते थे। जी। ठीक है, ठीक है दोस्तों, तो ये है राजेश जी की कहानी। और राजेश जी आप एक और बात बताइए, यहाँ के जो पेशेंट आपके सामने जो ठीक होकर गए, कितने पेशेंट गए होंगे ठीक हो गए? अरे हमारे सामने गए हैं करीब 3-4 लोग गए हैं। ठीक है, हाँ। पूरी तरफ ठीक है ना? ठीक वो होके गए हैं यहाँ से। उनको कोई दिक्कत बताई कि नहीं, हमें नहीं, यहाँ नहीं। दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। और जो यहाँ ले रहे हैं उनको आराम है कि नहीं है? बहुत आराम है उन सबको। हाँ, और हमारे साथ में और लोग हैं, उन लोग को भी आराम है अभी। हाँ, तो वो अभी रुक के जाएंगे क्योंकि उनकी थोड़ी समस्या ज़्यादा है। ज़्यादा है, जी जी। ठीक है, ठीक है दोस्तों, तो आप टाइम निकाल के न्यूरोथेरेपी कराएं और अपने आप को पूरी तरह स्वस्थ करें। ये है कि इसमें 100% इलाज है IBS का। ठीक है दोस्तों, नमस्कार, मिलते हैं एक नई वीडियो में।